नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अशोक यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम अशोक सैनी है और आज के इस वीडियो में एक अनबॉक्सिंग रिव्यू दिखा देते हैं। हम अनबॉक्सिंग कर देते हैं। एक्चुअली मैंने एक क्लैम मीटर मंगाया है, डिजिटल क्लैम मीटर, एम्पियर करंट मेजरमेंट करने के लिए। एसी एंड डीसी दोनों एम्पियर मेजरमेंट की रिक्वायरमेंट रही हमको, उसके लिए मैंने मंगाया। और वैसे ऑलरेडी मेरे पास डिजिटल मीटर था ही, लेकिन क्लैम मीटर नहीं था, तो उसके लिए मंगाया मैंने अभी अमेजोन से। और ये मुझे 549 का मैंने परचेस किया है। इसको हम अनबॉक्सिंग करके आप दिखा देते हैं हमको क्या क्या मिला इसके अंदर, किस तरीके का लुक है और कैसा ये काम करेगा, वो हम सबको आपको बताएंगे। तो यहाँ पे बॉक्स ओपन कर लेते हैं। एक्चुअली बॉक्स ओपन कर लिया था, बट आपको अनबॉक्सिंग करके मैं इसको दिखा देता हूँ। तो ये पैकिंग तो अमेजोन की अच्छी रहती है ही। तो ये हमारे पास पैकिंग, अब देखें ये बॉक्स जो आया इसके अंदर हमारे पास आया है यूनिटी, देख सकते हैं यूनिटी डिजिटल क्लैम मीटर। ठीक है, यूनिटी डिजिटल क्लैम मीटर। ये इस टाइप का फोटो, जो इस टाइप का हमको मैंने सिलेक्ट किया अमेजोन से, इसके पैरामीटर देख के मैंने इसको दिया था। और ये जो है डिजिटल क्लैम मीटर है। क्लैम मीटर मतलब कि यह एम्पियर मेजरमेंट करने में जनरली यूज किया जाता है। डिजिटल तो ही, बट एम्पियर मेजर करेंगे हम इससे। एसी एंड डीसी दोनों एम्पियर मेजरमेंट करने का मुझे रिक्वायरमेंट थी, इस कारण मैंने इसको अमेजोन से परचेज किया। ठीक है, तो इसके अंदर हमको किस तरीके ये देखने को मिलता है, क्या क्या मिलता है वो देख लेते हैं। बॉक्स खोलते हैं और इसके अंदर ये वाह पैकिंग मिलती है। पैकिंग मतलब कि ये कैरी बैग मिलता है। इस बैग में आराम से रख सकते हैं, डस्ट प्रूफ, डस्ट से बचाने के लिए। कहीं हम काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट फील्ड में, तो इसमें रख के आप कैरी कर सकते हैं। ठीक है, इसको ले जा नहीं सकते, इसलिए इसको रख देते थोड़ा साइड में। और देखते हैं इसके अंदर हमारा डिजिटल क्लैम मीटर किस तरीके का हमको देखने को मिलता है और क्या क्या इसके अंदर हमको मिला है। तो यहाँ पे देखें, ये कैरी बैग मैंने ओपन किया। इसके अंदर सबसे पहले मिलता है हमको यूजर मैनुअल। तो किस तरीके से इसको यूज़ करना है उसको पढ़ सकते हैं आप, क्या क्या मेजर इसमें करेंगे, क्या रेंज है, इसके अकॉर्डिंग आप इसमें सब कुछ देख के इसको पढ़ सकते हैं। वैसे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सभी को चलाना आता ही हुआ और आजकल सभी यूट्यूब पे देख के समझ जाते हैं। साथ में हमको मिलती है इसमें 9 वोल्ट की बैटरी, चूँकि ये बैटरी से ऑपरेटेड होगा और इसको इंटरनल का पावर सोर्स चाहिए। एम्पियर मेजर करते हैं हम, कुछ भी मेजर करते हैं, तब उसके लिए सारे डिजिटल मीटर में एक बैटरी लगती है। साथ में तो हमको ये इसकी जो केबल है, प्रोब बोलते हैं, केबल प्रोब कनेक्टर, चूँकि जब हमको वोल्टेज मेजर करना हो, रेजिस्टेंस मेजर करना हो, तो वहाँ पे इसको यूज़ होगी। एम्पियर में इनका यूज़ नहीं रहता, एम्पियर मेजर करते तब। और ये हमारा है क्लैम मीटर। पैकिंग भी अच्छी है। तो देखते हैं इसके अंदर, इसको ओपन करते हैं हम और फिर क्या क्या इसमें डिस्प्ले रीडिंग्स है वो हम आपको बताते हैं। ठीक है, वाह ये अच्छा है। इसको हाथ में कैरी करने के लिए बेस्ट है ये, ताकि ये स्लिप ना हो, गिरे ना, यदि हम कुछ मेजर सही करेंगे। ठीक है, तो अब इसमें देखें क्या क्या है इसमें। सबसे पहले तो ये आपका पूरा डिस्प्ले, इसमें पूरा लिखा है आपको, ये है हमारा यूनिटी DT266, मतलब 266 नंबर डिजिटल क्लैम मीटर हमारा, इसका मॉडल नंबर है। और ये इसका रोटरी स्विच है, इसको हम बोलते हैं रोटरी स्विच। ठीक है, इसकी मदद से हम हमारे जो पैरामीटर हमको मेजर करना है उस पर स्विच को मूव करेंगे, वहाँ पर मेजर कर पाएंगे। ये इसका डिस्प्ले है। ठीक है, 4 डिजिट या 6 डिजिट या 8 डिजिट, जो भी अभी चला के देखेंगे, हम बैट डालेंगे तब हमको डिस्प्ले आएगा। और ये हमारा पोर्शन जो इधर का रहता है, ये ओनली एम्पियर मेजरमेंट करने में इसका हम यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं क्लैम मीटर। ठीक है, तो ये इसका ट्रिगर है, यहाँ से ट्रिगर दबाएंगे तो ये ओपन होगा। इसमें से हम केबल लेते हैं, वायर लेते हैं, एसी या डीसी जिसका हमको मेजर करना है सिंगल वायर का, तो वहाँ पे इसका यूज़ होता है और कहीं यूज़ नहीं होता। एम्पियर मेजर करने के लिए इसमें प्रॉब्लम जरूरत नहीं होती। बाकी इससे आप एसी एंड डीसी वोल्टेज मेजर कर पाएंगे, रेजिस्टेंस मेजर कर पाएंगे। यहाँ देखिए एक बजर बना हुआ है सिंबल, इस बजर की मतलब यहाँ पे बजर पे इसको रोटरी स्विच को करेंगे आप, तो इससे हम कंटिन्यू टेस्ट भी कर पाएंगे। और मेगा रेजिस्टेंस मतलब हाई कैपेसिटी का रेजिस्टेंस भी इसमें मेजर कर पाएंगे। ठीक, और इसको जब आप प्रोब को कनेक्ट करें, 2 प्रोब हैं, एक ब्लैक एंड रेड मिलेगी। ब्लैक को आपको हमेशा कॉमन में लगाना है और रेड वाली को हमेशा वोल्टेज एंड ओम का जो पोर्ट दिया है इसको इसमें कनेक्ट करना है। ये एक्सटर्नल हमारे काम का नहीं है। और इसकी मदद से आप वोल्टेज, रेजिस्टेंस जो भी आपको मेजर करना है, एसी डीसी सब मेजर कर पाएंगे। ठीक है, अब इसमें हमारे पास सबसे पहले ये ऑन कब होगा, अभी ऑन इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि इसमें हमने इंटरनल पावर सोर्स नहीं दिया, मतलब बैटरी इसमें कनेक्ट नहीं की है। तो बैटरी यहाँ पे ये इसका दिया है ओपन, इसमें लिखा हुआ है। तो ये यहाँ पे एक स्क्रू है, इस स्क्रू ओपन किया जाएगा, फिर इसमें बैटरी इंसर्ट करेंगे, फिर ये हमारा ओपन हो जाएगा। तो फिर इसके बाद हम आपको इसको बताएंगे कैसे ये काम करता है। तो आइए आप ये समझोगे अनबॉक्सिंग रिव्यू। और मैं इसको थोड़ा सा वीडियो को यहाँ पे पॉज करता हूँ, रोकता हूँ, इसको ओपन कर लेता हूँ, बैटरी इंसर्ट करके फिर आपको इसको ऑन करके बता देता हूँ। तो ये देखें इस तरीके से इसमें ये यहाँ पे ये कनेक्टर मिला है हमको। इस कनेक्टर को इस बैटरी से यहाँ पे कनेक्ट करेंगे और ये ऑपरेट हो जाएगा। ये देखें प्लस माइनस, इसमें ऑलरेडी प्लस माइनस आपकी जरूरत नहीं है, क्योंकि एक बड़ा रहता है छोटा रहता है, तो बड़ा आपको ऑटोमेटिक माइनस है। इसमें बैटरी लिखा हुआ है माइनस और इधर आपका प्लस है, तो प्लस तरफ छोटा पॉइंट टर्मिनल जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। तो आप डायरेक्टली इस बैटरी उठाएंगे और ऑटोमेटिक इसको तो कोई भी इंसर्ट कर सकता है, लगा सकता है। तो इस तरीके से ये यहाँ पे देखें ये आपकी बैटरी लग जाती है। इसको बाकायदा बड़ी सिस्टमेटिक इसमें फिट कर देंगे, ये फिट करके और ये इसका पूरा बॉक्स कवर कर देंगे इसको। ठीक है,
बैटरी सही से नहीं लगी है ये, ठीक है। और ये स्क्रू कस देंगे, इसको बाद में कर देंगे, पहले हम चालू करके आपको बता देते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे जो है डिजिटल जो मल्टीमीटर है किलोमीटर वो ऑन हो गया है। तो यहाँ पे देखें इसमें डिस्प्ले क्या है, AC एम्पियर 200 एम्पियर तक हमको मेजर करना है तो इस पॉइंट पे रखेंगे, और 200 से अधिक 1000 एम्पियर तक लाना है, 200 से अधिक 1000 भी, तो यहाँ पे इसको सेट रखेंगे। इसके बाद में इसमें AC वोल्टेज 750 तक, DC वोल्टेज 1000 वोल्ट तक, ठीक है। तो AC वोल्टेज मतलब 750 750 तक इसमें मेजर कर देगा, DC वोल्टेज यहाँ पे 1000 वोल्टेज तक करेगा। इसके बाद 200 ओम का रेजिस्टेंस या बजर से मतलब कंटिन्यू चेक करेंगे, 20 किलो ओम का रेजिस्टेंस यहाँ चेक होगा, एक्सटर्नल अधिक हाई ओम का रेजिस्टेंस यहाँ चेक करेंगे। अब बात आती है इसमें कि DC एम्पियर कैसे चेक करना है, तो DC एंड AC एम्पियर एक ही स्विच पॉइंट से आपको मेजर हो जाएगा। एम्पियर चेक करने के लिए आपको एम्पियर वायर इसमें यहाँ पे इसको ट्रिगर को दबाएंगे और ऐसे करेंगे तो आपका AC एम्पियर मिल जाएगा, वो DC बैटरी वायर है तो वो DC एम्पियर मिल जाएगा। और साथ में इसमें यहाँ दिया होल्ड बटन, इसको यदि मान लो जो भी आपका डिस्प्ले है उसको होल्ड करना है तो इस बटन के बाद प्रेस कर देंगे तो डाटा आपके रीडिंग डिस्प्ले होल्ड हो जाती है, मतलब देखने के लिए। जैसे किसी ने बोला भाई एम्पियर लेके आओ तो वहां पे आप एम्पियर लेके आएंगे और इसको होल्ड बटन दबा देंगे, होल्ड हो जाएगी, उसको बताएंगे, बाद में एक बार फिर प्रेस करेंगे तो होल्ड आपका हट जाएगा। तो इस तरीके से ये काम करना है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसका पूरा कंप्लीट इसका मैं वर्क करके ऑपरेशन करके आपको बताऊंगा कैसे ये टेस्ट करता है, वोल्टेज चेक करना बताऊंगा, एम्पियर कैसे लेते हैं, DC वोल्टेज, AC वोल्टेज, AC करंट, DC करंट, एम्पियर, सब कुछ चेक करके आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बताने का प्रयास करूंगा। तो इस वीडियो में स्टॉप करते हैं। ये था अनबॉक्सिंग रिव्यू, आई होप आप समझ में आया होगा। आप यदि डिजिटल जो किलोमीटर इसको परचेज करना चाहते हैं तो इस वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट इसकी कंप्लीट रिव्यू की वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।